At the Chamundi Vihar Indoor Stadium, Mysuru, Ravli Arrows taking on the Chola Virans. And this, losing to Nilgiri Knights 23-20. Ravli Arrows now in front of us is Rajendra Pakar, the strong left corner. Ankit Jat on that right corner. Here, Chola Virans, unlike what they did in Puducherry. Winning the toss. The first trade will happen from the left to right of our screens as Chola Virans have sent in, as expected, Nedi Ayyappan to start the proceedings off. Right Raider will be targeting a lot on that covers as well. You'll have to watch out, especially because Prem Bhadu is right there. But nevertheless, he will not be under that contention as Ankit Dhaiya. Pitch bahut acha hai Ranjit yahan par aapko raid lagate hue nazar aayenge left raider hain acha kiya tha inhone pichle match mein aur dekhiye bahut tawseef ke bare mein aur charcha ki jayegi Naveen jaise jaise muqabla aage ki taraf badhega humne from the very starting is khiladi ko dekha hai par yahan par lijiye he also can do for the Aravli Arrows prior to this and wanted to for Aravli Arrows as that brings in Ranjit Devaranga that's the error left corner no Rajendra Bakar to tawseef हमने इन्हें फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग सीजन देखा है मुझे लगता है कि हमने पहले ही समर एडिशन में भी इन्हें कहीं ना कहीं देखा वी नो व्हाट वन भैया कैन ब्रिंग ऑन प्रतीक भैया एंड नाउ अगेन क्रिएटिंग कंफ्यूजन इन द डिफेंस लाइन देयर आर थ्री डिफेंडर्स ऑन दैट कोर्ट नाउ फॉर द सुपर टैकल इन अराव यारोस एंड दैट्स अ खिलाड़ी प्रवीण नजर आते हैं नवीन प्रवीण ने भी अच्छा इंप्रेसिव प्रदर्शन किया था पांडिचेरी में ही वाज आल्सो वेरी गुड ओह ही इज ब्लाइंडेड होगा एक तरफ राजेंद्र भाकर है दूसरी तरफ प्रेम बादु है दो बहुत अच्छे डिफेंडर हैं लीजिए प्रेम बादु को शिकार बनाया प्राइमरी जॉब टू फर्स्ट गो फॉर द बोनस नो ही इज नॉट अटेम्प्टिंग इट ही इज नॉट इवन गोइंग देयर बिकॉज़ ही वाज स्कैर्ड ऑफ दैट लेफ्ट कॉर्नर एट गो लाइक से नो राजेंद्र भाकर और नवप्रीत सिंह दे कीप प्लेइंग एट हायर लेवल्स एंड लुक एट दैट सरप्राइज टैकल नहीं थी इसलिए ना वो बैकिंग कर पाए ना कुछ कर पाए अन्यथा एक पॉइंट उनके खाते में जा सकता था पर अभी देखते हैं पांच का हाउस है रोहित और दिनेश में एक अच्छा कॉम्बो मिलता है रोहित ने पहले ही इशारा कर दिया था रोहित ने टेस्टेड ही हैज द बोनस ओपन ही विल फर्स्ट ट्राई फॉर इट नो राजेंद्र बाकर स्केयर्स हिम अवे एंड देन प्रेम भड़ू कैन नॉट टाइम पहले हम यंग प्लेयर्स की जब बात कर रहे थे और संजीव बालियान साहब और अश्विन कुमार साहब ने कहा था कि इंडियन टीम में भी अधिकतर यंग प्लेयर्स इसलिए आ रहे हैं ऑलरेडी हैविंग एन एस्केप रूट इन हिज माइंड व्हिच इज वेरी वेरी गुड for any raider tata series ke platform par mysuru mein abhi hamare sath jude the to unhone in the very starting yahi kaha tha ki hum yuva players par isliye dhyan de rahe hain kyunki wo ravli arrows ki baat kar lete hain 17 par pahunche chola virans ravli arrows 8 par hain 3 raid points unke khate mein hain aur empty raids ki hai khas kar pehli raid mein koi prayas tha nahi dusri raid mein prayas zarur tha is baar prayas karna hi padega there's another man who's been revived that might also be a strategy from rohit singh give away that one point but Rajendra Park we sudhakar ko rokte hue humne dekha hai is khiladi ko nitin dhankar ko rokte hue to abhi inhe confidence ki kami nahi chahiye but lijiye am they can win this or even take a lead with defense only yeah raid points ki avashyakta hai raid raider in the side he just was been seen for one raid in the match and that's a give away ball coach jaswant ne dilaya hai ab ayyappan yahan par raid par hai teen ke house mein humne inhe zyada tar raid lagate hue dekha but lagata mil chuka hai कैप मिल चुका है पर उसके बावजूद कोई टच अभी तक हुआ नहीं है नवीन पर यहां पर टैकल एंड लुक एट व्हाट हैज हैपेंड कैप्टन हैज गॉन इन फॉर अ डू ऑर डाई रेड जंप ओवर बट जंप इन द रॉन्ग डायरेक्शन लगता है वैसे ही आप अपना मार्गदर्शन बढ़ा देते हैं नवप्रीत पर टूटे हैं जैसा कि कोच ने कहा था कि वो आपके ऊपर टूट वो आराम से प्रदर्शन उनका रहा है आप देखते हैं कि यहां पर फ्रेश बॉल गए हैं और इनसे रेड गोइंग डाउन द राइट इन डिफेंडर इज राइट डाउन एंड द राइट कॉर्नर इज आल्सो राइट डाउन नो ब्रजपाल ने पॉइंट लाया था स्वीपिंग टू टच के चलते बट फिर से बदलाव हुआ है और इस बार रेडर जसवंत गए हैं बट यू कैन नॉट बी वेरी कंफर्टेबल विद अंडर 1.5 मिनट्स आफ्टर दिस रेड विद जस्ट वन पॉइंट राजेंद्र पाकर गोस इन नवप्रीत कम्स इन फॉर अ डू ऑर डाई रेड He says don't पर मौजूद थे बट वो वहां पर रेड पे नहीं गए दिनेश जो कि एक परफेक्ट डिफेंडर है वो यहां पर रेड पर जाते हुए नजर आए लीजिए प्रेम बा ही डस नॉट गेट अ टच पॉइंट दैट्स इट आरव यारोस आर लूजिंग दिस He has to get a touch point. He should utilize the complete time. Oh, what Panvira Pandian! Oh my God! Now ये होता है. Cross the, yeah. नवीन रिव्यू की अहमियत ये होती है.
अगर यहाँ पर रिव्यू होता तो जा सकते थे अरावली एरोस, सही होते या गलत होते ये बात की बात है, बट रिव्यू उनके हाथ में होता। अंकित जाट क्योंकि सिर्फ बॉक लाइन को पार नहीं करना देना चाहते थे। जय कुमार साहब अपनी कुर्सी छोड़ चुके हैं क्योंकि वो जान चुके हैं मुकाबला अब चोला वीरेंद्र के पक्ष में है। सिर्फ 2 पॉइंट से इस मुकाबले को जीता और जो ट्रैप पहले दिनेश चंद ने बिछाया था प्रेम बहादुर और साथी खिलाड़ी को शिकार बनाया था उससे मुकाबला पूरी तरह से उनके पक्ष में गया। Ten raid points, 10 defense points. That is the problem with Aravali Arrows. बहुत ही अच्छा अपने अनुभव का और बहुत ही इंटेलिजेंस वर्क किया जिसके चलते इस मुकाबले को जीते और 11 raids लगाई, 6 raid points इसने बहुत अच्छा किया, पर tackles कम किसने initiate किए? Yeah, Rajendra Bakker out there, 83% tackle strike rate. Every